एमपी अजब है सबसे गजब है, ये जुमला एक बार फिर चरितार्थ होता नजर आ रहा है। मध्य प्रदेश में अफसरों और कर्मचारियों के तबादले की कड़ी में कुत्तों का भी तबादला हो गया है। वहीं प्रदेश सरकार ने रीवा में एक सरपंच का भी तबादला कर दिया है, जिसके बाद से कमलनाथ सरकार की जमकर किरकिरी हो रही है। तबादलों को लेकर पहले से ही कांग्रेस सरकार को घेर रही बीजेपी को एक बार फिर कोसने का मौका मिल गया है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह ने जहां कुत्तों और सरपंच की ट्रांसफर को लेकर सरकार को घेरा है, वहीं बीजेपी के प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष विजय श्लोणावत ने ट्वीट किया है कि ट्रांसफर उद्योग में लगी कमलनाथ सरकार ने कुत्तों को भी नहीं छोड़ा। मध्य प्रदेश में अब कुत्तों का तबादला हो गया है। भोपाल से भाजपा विधायक रामेश्वर शर्मा ने भी इस मौके पर सरकार को कोसते हुए ट्वीट किया, अगर बस चले तो कमलनाथ सरकार आसमान भी बेच देगी।